बलरामपुर जिले में एक बार फिर राप्ती नदी का जलस्तर बढ़ना शुरू हो गया है। नेपाल में हो रही मूसलाधार बारिश के चलते पहाड़ी नाले उफान पर हैं। कुसुम बैराज से पानी डिस्चार्ज होने के बाद से राप्ती नदी का जलस्तर लगभग 8 से 10 सेंटीमीटर प्रति घंटे की दर से बढ़ रहा है, जिससे नदी किनारे बसे लोगों में बाढ़ की आशंका को लेकर दहशत बन गई है। वहीं नदी के बढ़ते जलस्तर को देखते हुए प्रशासन भी अलर्ट मोड पर है। जिलाधिकारी पवन अग्रवाल ने कहा कि सभी बाढ़ चौकियां अलर्ट मोड पर है। कंट्रोल रूम द्वारा नदी के जलस्तर पर निगरानी रखी जा रही है। बाढ़ की आशंका को देखते हुए सभी तैयारियां पूरी हैं।